गाइस, हेलो, वेलकम टू माय अनदर न्यू कार वीडियो। तो गाइस, आज की इस वाली व्लॉग में बहुत बोलते हैं क्योंकि गाइस ये मैनुअल है, ऑटोमेटिक है। कैसी दिखती है इंटीरियर तो दिखाया नहीं भाई साहब आपने। तो गाइस हमने ना इंटीरियर में कुछ मॉडिफिकेशंस भी करवाई हैं। तो गाइस एडिटर यार, ये अब गाइस यार क्या करें। वैसे तू बहुत लोग पूछते कब का मॉडल है, पुरानी कार है, कब का मॉडल है ये। तो वैसे ये मॉडल है 2024 का। यस भाई। वैसे उधर से बंदर जा रहा है भाई। मैं इतना डरा हुआ हूँ ना, मैं बोलते बोलते उधर देख रहा था भाई कि बंदर ये अभी गाड़ी के शीशे पे ना आ जाए, हो जाऊँ मैं। तो गाइस अभी ओए एक और आ गया गाइस। देख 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 कैसे जा रहा है, देख भाई। ये बंदर भी सोच रहा होगा कैसा व्लॉगर है यार। तो गाइस आजकल के ट्रेंड है ऐसे हैं। ये ट्रेंड भाई, हम गाड़ी के अंदर बैठ के भाई ये जोगिंदर पता है कैसे वीडियोस बनाता है, दिखाता हूँ। वैसे यो जोगिंदर वाली वीडियोस दिखाते हैं आपको। मैं यो जोगिंदर वाली 15 नवंबर तक वीडियो डिलीट तारा भाई। यो जोगिंदर अंदर अंदर ही घुसालता भाई वो तो पूछते हैं स्टूडियो है क्या है, कैसी है। अबे ये अल्लाह देख लेना। तो गाइस इसमें स्टूडियो आपको ये मिल जाएगा, ये स्टूडियो मिलेगा इसमें। ये स्टूडियो क्या बेकार स्टूडियो, क्या घटिया चीज है, क्या घटिया चीज दे रहे हैं ये इसमें। एंड ये है इसका तोता ठीक है। तो गाइस ये इसका गियर बॉक्स है, एंड ये इसकी हैंड ब्रेक, एंड ये इसका ये इसके साथ नहीं मिलता। तो गाइस वो जो एयर फ्रेशनर है ना, वो ना इसके साथ नहीं मिलता। वो एयर फ्रेशनर है, ये वाला एयर फ्रेशनर ना, ये ना पता है कहीं और से लाया था, मैं दुकान से खरीद के लाया था इसके स्मेल के लिए। ये देखो। तो गाइस आपको एक चीज दिखाता हूँ एयर फ्रेशनर के साथ। तो गाइस ये देख लो, दिख रहा है ना। तो गाइस ये देख लो, ये एयर फ्रेशनर है, एंड ये कुछ इस तरीके से बंद हो जाएगा, एंड ये कुछ इस तरीके से खुल जाएगा। भाई इसकी इतनी तगड़ी खुशबू है ना, मजे आ जाते हैं। इतनी तगड़ी बदबू, सॉरी खुशबू है भाई। ये गाड़ी की स्मेल ना पहले यक्सी थी जब से मैंने इसको चलाना शुरू किया था। एंड गाइस बहुत लोग बोलते हैं बटन वाली है, कैसी है। तो गाइस एक चीज बता दूं, क्यों फालतू में यार ऑटोमेटिक गाड़ियों में पैसे खर्च करने, जब मैनुअल में ही इतनी तगड़ी गाड़ी मिल रही है, गाड़ी मिल रही है, तो क्यों पैसे खर्च करने ऑटोमेटिक पे। सेम ही गाड़ी है, बस ये ट्रांसमिशन अलग कर देंगे। हट्टा जी भी बंदे हैं ये तो भाई। टोटा वाले 2 लाख ज्यादा दूं मैं, 2 लाख भाई। 13 लाख की है वो, 16 मतलब वो 15 लाख, और अगर कम करके देख रहे हो तो 14 लाख की है भाई। मारो मुझे, मारो, क्या कर रहे हैं टोयोटा वाले। एंड गाइस एक चीज दिखा दूं आपको ना, i20 को ना इसी साल बाय बाय बोलना होगा, क्योंकि ये जा रही है, बेच रहे हैं हम उसको। तो गाइस ये जो आपको i20 दिख रही है ना, इसको आपको बाय बाय बोलना पड़ेगा यार, क्या करूं। रोऊंगा यार उस दिन मैं, ये i20 को बाय बाय बोलना है भाई। मेरे से नहीं बोला जाता यार किस चीज़ को बाय बाय, मैं तो बहुत इमोशनल हो जाता हूँ। एंड गाइस इसमें कोई सनरूफ नहीं है, ये देख लो छत देख लो पूरी, कोई सनरूफ नहीं, कोई सनरूफ
नो सनरूफ, ओनली ये लाइट्स मिल जाएंगी। पीछे भी है, पीछे वो साइड पे। एंड गाइस ये गाड़ी का स्पीडोमीटर मतलब पूरा डिजिटल है, कैसा है? तो गाइस इस गाड़ी का स्पीडोमीटर कुछ ऐसा है, ये ऐसे कुछ ऐसा स्पीडोमीटर देते हैं। एंड गाइस इसमें जो ये स्टीयरिंग कवर आप सोच रहे हो ना पहले से ही आता है, ये चढ़वाया है लोकल मार्केट से। यस ये लोकल मार्केट का ही है, चढ़वाया है इसको लोकल मार्केट से। एंड गाइस मैं आपको 2 मिनट्स में मिलता हूँ। तो गाइस बहुत लोग बोलते हैं कि ये क्या बटन है, ये वाला, ये क्या बटन होता है ये वाला, मतलब जिसमें ऐसे ए लिखा होता है। तो गाइस ये बटन होता है आइडल स्टॉप। इसमें जैसी गाड़ी को आप रोकोगे ना वैसी ही गाड़ी बंद हो जाएगी। एंड जैसे ही आप गाड़ी को की रेस दोगे ना तो गाड़ी चल पड़ेगी, स्टार्ट हो जाएगी। बट यार गर्मी बहुत लगती है। एंड गाइस अब इसका पीछे का दिखा देते हैं आपको। मैं 2 मिनट पीछे गया जाता हूँ मैं। गाइस यार गाड़ी में भाई पीछे जाने के लिए पार्कोर करना पड़ रहा है यार। लाइक तो कर दो, एक सब्सक्राइबर लाइक तो बनता है यार। भाई गाइस मैं मेरे रिकॉर्डिंग बंद करने के बटन पे हाथ प्रेस होने वाला था, भाई गिर गया मैं। अबे क्या चीज दी है इन्होंने, अबे क्या है ये मैं इसके ऊपर चढ़ के आ रहा हूँ, ये स्लाइड मार गया। भाई लिटरली रिकॉर्डिंग बंद हो जानी थी, इतनी मेहनत मेरी यार। बहुत लोग बोलते हैं उखड़ा हुआ क्या है। तो गाइस अब इसको तोड़ देते हैं हम। तोड़ दिया, ये देखो गाइस तोड़ दिया मैंने अपनी गाड़ी को। बेसिकली ये कुछ नहीं है, ये बस ऐसी चीज रखने के लिए पार्कोर करना पड़ता है भाई जाने के लिए। एंड बहुत लोग बोलते हैं ये क्या है, ये सीट बेल्ट है। देखो देखो सीट बेल्ट इधर लग जाएगी, ये छोटे वाले में बेबी सीट वाली इधर लगेगी ना, हाँ लग गई। अभी लगा के भी देख लेते हैं। तो गाइस अभी सीट बेल्ट को लगा के देख रहा हूँ मैं, छोटी निकल गई। ओ यार मैं खराब कर देनी है मैंने, रुक जाओ यार मैं नहीं कर रहा कुछ छेड़छाड़ बेड़छाड़। भाई ये पीछे ये बंदे गाड़ी निकाल रहे। ओ भाई नंबर प्लेट में दिख जाए यार, भाई गलती से नंबर प्लेट दिख गई फिर केस से बेस मेरी भी क्यों हुई है। ओके गाइस अभी मैंने डिग्गी में, भाई डिग्गी में फोन रखा था। अभी फोन इस गैप से ना अंदर चल जाता ना तो आते मजे मेरे को। भाई आगे ठीक था, ये पीछे तो और गर्मी लग रही है। आगे जाता हूँ मैं। ओ भाई ओ यार शिट शिट शिट, अरे यार आगे मत तू, इसको आगे कर देता हूँ मैं पहले ही जिससे आगे ना हो। आई बाबू वही लगी। घर वो तो पूछते हैं कि ये ऐसे मतलब ऐसा तो ये खुल जाता है, लेकिन क्या ये आगे करने पे खुलता है? यस ये आगे करने पे खुल जाता है, बस पीछे से बटन दबाना पड़ता है इसका। एंड गाइस मैं इसके फीचर्स नहीं बता पाया, लेकिन आज की वीडियो में इतना ही। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा, सी यू लेटर, टिल देन बाय।